हेलो एवरीवन, वेलकम है आपका मेरे चैनल वैष्णवी मेकओवर एंड बुटीक में। आइए आज मैं आपको क्रिम्पिंग करने का तरीका बताती हूँ। जैसे आजकल जो हेयर स्टाइल चल रहे हैं उनमें क्रिम्पिंग करना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि क्रिम्पिंग करके हमारे हेयर स्टाइल थोड़े अच्छे फ्लपी बनते हैं। बालों में वॉल्यूम डालने के लिए क्रिम्पिंग करना बहुत ज़रूरी है। देखिए, मैंने थोड़े से बालों की लेयर ली पतले से और क्रिम्पिंग मशीन से ऐसे क्रिम्प किया बालों को। मेरे पास ये चौड़ी वाली मशीन है तो इससे बहुत अच्छे क्रिम्प हो जाते हैं। देखिए, क्रिम्पिंग करने के बाद हम कोई भी अगर हेयर स्टाइल बनाएंगे तो हमारा हेयर स्टाइल उभर के आएगा, इसलिए क्रिम्पिंग करना ज़रूरी है। अगर हम वेडिंग के लिए या पार्टी के लिए कोई भी अच्छा हेयर स्टाइल बनाना चाहते हैं तो उसके लिए क्रिम्पिंग करना बहुत ज़रूरी है। तो देखिए, मैंने अब क्रिम्पिंग की। अगर आप चाहो तो हाफ बालों की क्रिम्पिंग कर लो। जैसे अगर फ्रंट का कोई हेयर स्टाइल बनाना हो तो आप बैक में ऐसे ही छोड़ दें, फ्रंट का क्रिम्पिंग कर लें। अगर हमें पूरे बालों में फ्लपी हेयर स्टाइल चाहिए तो हम पूरे बालों की क्रिम्पिंग कर लेंगे। मैं यहाँ पे आपको पूरे बालों की क्रिम्पिंग करके दिखाऊंगी। तो फ्रेंड्स, मेरी वीडियो को एंड तक देखना, क्योंकि तभी आपको समझ आएगा। ऐसे अगर आप स्किप करके देखोगे तो आपको वीडियो अच्छे से समझ नहीं आएगी। अगर आपको मेरा काम करने का तरीका या मेरी वीडियो अच्छी लगती हो तो वीडियो को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना। ये देखिए, मेरे हाफ बाल क्रिम्पिंग हो चुके हैं और हाफ अभी बाकी हैं। मैं सारे बालों की क्रिम्पिंग करूँगी ऐसे। फिर आपको अगली वीडियो में हेयर स्टाइल बताऊँगी, क्योंकि अगर मैं क्रिम्पिंग के साथ इसी वीडियो में आपको हेयर स्टाइल बताती हूँ तो वीडियो बहुत लेंथी हो जाएगी। ज़्यादा लेंथी वीडियो आप देखते भी नहीं, इसलिए मैं इस वीडियो में ओनली क्रिम्पिंग बताऊंगी। और हेयर स्टाइल के लिए मेरी इससे आगे की वीडियो देखें। अगर किसी के बाल बहुत पतले हैं तो उन्हें क्रिम्पिंग ज़रूर करनी चाहिए, क्योंकि अगर बालों को वॉल्यूम देनी है तो क्रिम्पिंग बहुत ज़रूरी है। क्रिम्पिंग करने से आपके बालों में बहुत वॉल्यूम आ जाती है। देखो फ्रेंड्स, ये देखो, लगभग मेरी क्रिम्पिंग अब कंप्लीट हो चुकी है। थोड़े से बाल बाकी हैं।
अगर हम कोई भी अच्छा हेयर स्टाइल बनाना चाहते हैं तो हमें क्रिम्पिंग ज़रूर करना चाहिए। इससे बालों में वॉल्यूम भी आती है और अगर हम कोई भी हेयर स्टाइल बनाए तो उसमें फिनिशिंग भी आती है। ये हेयर स्टाइल की नीड है जो हमें पूरी करनी चाहिए। आजकल हेयर स्टाइल इसी तरह के फैशन में है, अच्छी वॉल्यूम वाले। ये देखो अब मेरी क्रिम्पिंग हो चुकी है लगभग कंप्लीट। ये देखो मैं अब इनके पूरे बाल आपको दिखाऊंगी। फ्रेंड्स मेरी अगली वीडियो देखना। ये क्रिम्पिंग के बाद मैंने एक बहुत अच्छा हेयर स्टाइल बनाया था जो ब्राइडल में भी काम आएगा और पार्टी में भी काम आएगा। तो अगली वीडियो में ज़रूर देखना। अगर मैं इसमें बनाती तो ये लॉन्ग हो जाते। ये देखो कितने सुंदर और फ्लफी बाल हो गए हैं इनके। अगर किसी के पतले बाल हों तो उन्हें तो ज़रूर क्रिम्पिंग करनी चाहिए। तो मिलते हैं अगली वीडियो में एक सुंदर से बहुत अच्छे हेयर स्टाइल के साथ जो मैं आपको करना सिखाऊंगी। ये देखिए। तो थैंक यू फॉर वॉचिंग।